فإنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے سنو سارے انو مسلمان بنایا اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے عقیدہ توحید عطا فرمایا اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے قرآن حدیث سماعت کے واسطے تبواں دے تھلے شدید گرمی دے موسم میں کافی بھاری تعداد دے اندر اللہ پاک نے تبواں دے تھلے سنو جمع فرمایا اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے امام اعظم قائد اعظم خطیب اعظم مرشد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی بنائے ہر سال فل گرمی دا موسم ہے اور بکرا عید آمد آمد ہے اس جگہ تے جنگل دے اندر منگل بن جاندا ہے ویسے جنگل دے اندر منگل تے نہیں جنگل دے اندر جمعہ بن جاندا ہے لیکن ایک دنیا دی مثال بڑی اے جنگل وچ منگل دا معنی اے ہے کہ ہے تے جنگل دا علاقہ سامنے فصل ہی فصل نظر آ رہا ہے یا بارڈر قریب ہے شدید گرمی بھی ہے میں اپنے پیارے بھائی قاری محمد عباس بھٹی صاحب انہاں دی اس محنت تے قربان ہاں مینوں بڑی خوشی ہو رہی جدوں میں گرمی ویکھی اور جدو تمبو ویکھے تے دل وچ سوچ رہا سی کہ اتنا مجمع نہیں ہونا لیکن یا میں بندیاں نوں ویکھیا تے میرا دل خوش ہو گیا قاری محمد عباس بڑا نیک بندہ ہے بڑا محنتی اور بہت ہی مخلص اپنے مہماناں نال بھی مخلص عالماں نال بھی مخلص رب دے قرآن نال بھی مخلص سونے نبی دے فرمان نال بھی مخلص تھوڑی ساری قوم نال بھی مخلص اس نے ماشاءاللہ رونقاں لائیاں ای اورنگے بندے دعا کیتی کرو اللہ انہاں نوں لمبی ایمان والی صحت والی عمر دے انہاں نے میں چھوٹا ٹائم لیا مکے چ جڑا مکے دا یا مدینے دا ٹائم ہوندا ہے او ٹائم بڑا مضبوط ہوندا ہے ویسے اے جمعہ میرا فیصلہ آباد تو اگے ایک پنڈ ہے چھوٹا کہاڑا اوتھے دا جمعہ لیکن میں بھائیاں نو منت کیتی کہ یار میں مکے بہ کے وعدہ کر چکیا تے بھٹی صاحب دا وعدہ بے وفائی نہیں ہونی چاہیے اللہ پاک میرا وعدہ کیتا ہویا مکے دا اللہ تیرا شکر ہے کہ وعدہ وفا کرن دی اللہ مینو توفیق نصیب فرمائی تھوڑا آنا مبارک ہوئے آج میں ایک بہت اہم موضوع تے جمعہ پڑھانا چاہتا ویسے تے قرآن و حدیث دا جیڑا بھی عنوان ہے وہ اہمی ہے ایسا مسئلہ ہے جیڑا ہر نبی لے کے آیا چاند دینہ تو بات اسی قربانیاں کرنی ہیں کچھ لوگ حج تے جا رہے ہیں کئی تھوڑے چوں بیٹھے ہونگے جنہاں دی فلیٹ تیار ہوئے گی
अल्लाह जड़े जा रहे उन्हां दा जाना कबूल कर, उन्हां दे हज कबूल कर, और जेड़े अजे तक गए नहीं अल्लाह उन्हां नूं जावण दी तौफीक दे। मेरे प्यारे भाइयो, अगर कुर्बानियां कबूल करवाना चाहते हो तो फिर एक मसले की अज वसात है, शिरक नहीं करना सारी उम्र, शिरक नहीं करना शिरक। अगर अरबा गुनाह है दुनिया में, तवज्जो रखनी है मेरे, कोई बंदा सवण की कोशिश ना करे या सैड से वेखण की कोशिश ना करे, बस अपने खतीब के चेहरे अल वेखदा रहे, मेरी हर बात निकली उचरी दिमाग च रख जाए, शिरक ना करे। शिरक अगर अरबा गुना है, अरबा गुना, सारे गुनाहों से वड्डा गुना शिरक, फिर ऐसा गुनाह शिरक है। अगर नबी दा बाप करे तो रब माफ नहीं करता, नबी दा बेटा शिरक करे तो माफ नहीं करता, अगर नबी दी बीवी शिरक करे तो माफ अल्लाह नहीं करता। नबी दा रिश्तेदार अगर शिरक कर लवे तो अल्लाह माफ नहीं करता। तो जे आज सुनिया वहाबिया बरेलविया शिया इस कोई बंदा शिरक कर लवे तो उन्हें माफी हो जाएगी? सुनिया का बंदा शिरक करे माफ किवें होएगा? वहाबी शिरक करे माफ किवें होएगा? देवबंदी शिरक करे माफ किवें होएगा? बरेलवी शिरक करे माफ किवें होएगा? शिया शिरक करे माफ किवें होएगा? फिर हर मसलक वाला कहिंदा है, हर बंदा कहिंदा है, और हर निमाजी कहिंदा है, हर मौलवी कहिंदा है, हर खतीब कहिंदा है, यार शिरक तो बचना चाहिए, शिरक बहुत बड़ा गुनाह है। फिर मैं आज दसना चाहना, जदो हर बंदा जो कहिंदा शिरक तो बचना चाहिए तो फिर लोग शिरक करते क्यों? ये क्यों से मेरा जुमा है, मेरा मौजू है शिरक, लोग मुसलमान कर दे क्यों? क्यों थे सिर्फ जुमा बस, पूरी पूरा जुमा क्यों? फिर शिरक होंदा क्यों पे? इन तीन वजह वो अगे दसना, पहले दसा कि शिरक कितना फैड़ा। अल्लाह कुरान पाक चांद है, इन्नहु मैं युशरिक बिल्ला फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्ना। अल्लाह दा लोगो शिरक जो बच जाओ, अगर शिरक करोगे अल्लाह मुशरिक बंदियां वास्ते जन्नत नो हराम कर छड़े आए। जन्नत केडी वड्डी है, जन्नत दा एक दरवाजा अन्नमा बैन अल मिसराई के मिम्मसारिल जन्ना लकुमा बैन मक्का व हजर। एक जन्नत दा दरवाजा जेड़ा रब ने सोने दा बनाया है, ओंदे दो पल्ले ने, जिवें साडिया दरवाजिया दे दो दो पल्ले होंदे, एक पल्ला मशरक, एक पल्ला बहरीन दा शहर हजर, और दूसरा पल्ला मक्के दे अंदर। ए मेरे नबी ने मिसाल दित्ती है, फरमाया जिवें मक्के तो बहरीन दा शहर हजर है, इतना बड़ा जन्नती एक दरवाजा है। तुसी आखोगे सानू तो नहीं पता मक्के दो हजर कितना दूर है, मक्के दो हजर 1350 किलोमीटर है, अजे भी थोनू मिसाल दी समझ नहीं आई। लाहौर वेख्या होएगा, सारे नहीं वेख्या होना,
कुछ लोगों ने तो लौर वेख्या होगा। मैनु एक बंदा कह लगा लौर किथे है, मैं कहा लौर अमरीका च है। यारो लौर का भी नहीं पता एडे बोले लाहौर तो कराची 1350 किलोमीटर है, जितना लाहौर तो कराची है इतना बड़ा जन्नती एक दरवाजा है। ते जन्नत आप केडी वड्डी होएगी जेड़ा लोगों नु एक घर मिलना जन्नत दे अंदर। ओ सुन लो फरमाया सिथूना एक बंदा किलो चा सकता है मन च चवाओ तो न डिगना ही है। ये साउंड वाले चाहिए लड़ते लुड़ते शरीफ जे बंदे साउंड वाले शरीफ हैं तो साड़ा मौलवी भी शरीफ। थोड़ी जी आवाज मजीद बारीक और तेज करो। वैसे अच्छा चला रहे माशाल्लाह अल्लाह कबूल करे। प्यारे भाई उधरा गौर करे आए बच्चों नूं अगे नहीं बिठाना चाहिए सी, बच्चे आपस से गल्लां कीतियां। मेरे दोस्तों मेरे भाइयो जन्नत दा एक मकान सितूना मीला 90 किलोमीटर गुलाई दे अंदर कितनी जगह बनेगी। 90 किलोमीटर इस तरफ 90 किलोमीटर इस तरफ 90 किलोमीटर इस तरफ 90 किलोमीटर इस तरफ ए जिन्नी जगह बनेगी एडा वड्डा जन्नती एक घर मिलेगा सोने दा ते जन्नत सारी कदी वड्डी होएगी। आए हाय जेड़ा आखरी जहन्नम च निकल के जन्नत नू आएगा ओ जदो जन्नत च जन्नत च आ जाएगा ते जन्नत जो फिर बाहर निकल आएगा। अल्लाह कहेगा भाई क्यों जन्नत च नहीं जा रहे हैं आदा अल्लाह ये जन्नत देनी आईया ते मैनु होर कोई मेरे वास्ते भी छोटा जा पलाट बचा लवे आ मेरे वास्ते तो कोई पलाट बचे ही नहीं। अल्लाह दा मेरा बंदा केड़ा भोला है ते रब केड़ा वड्डा है ते अल्लाह दी जन्नत केड़ी वड्डी होएगी जेड़ा दा मेरे वास्ते पलाट बचे ही कोई नहीं। उस बंदे नू जितनी दुनिया है इस वेले दुनिया दे अंदर 216 मुल्क ने दुनिया में ये सारे मुल्क की जगह एक दफा नहीं 10 दफा और माप लो एडी एडी दुनिया जिमें 10 दुनिया होवे इस बंदे नू जिन्नू सब तो छोटी जन्नत मिलनी है जिन्नी दुनिया इतना पलाट एक कट्टो ते इतने 10 पलाट और बनाओ एडी वड्डी जन्नत इस सब तो आखरी जहन्नमी जड़ा बन के जन्नत चाहेगा उन्हों मिलेगी ते जड़ा पहले पहले जन्नत चला जाएगा उन्दी जन्नत केडी वड्डी होएगी। मेरे प्यारे भाइयो लेकिन अल्लाह ने पता की का छड़े है अल्लाह दा इन्ना हो मैं उशरिक बिल्ला फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्ना। फरमाया जन्नत प्यारी भी बड़ी है जन्नत वड्डी भी बड़ी है जन्नत के दरवाजे भी बड़े ने जन्नत के महल भी बड़े ने जन्नत च रोड भी सोने दे ने जन्नत च महल भी सोने दे ने जन्नत च बहुत बड़ा कुछ है। लेकिन जिन्ना ने शिरक किया उन्हें शिरक तो तौबा नहीं की शिरक की हालत जेड़ा मर गया अल्लाह दा मेरी जन्नत उस बंदे ते हराम है। शिरक एडा बुरा गुनाह है। अगे चली अल्लाह कुरान कह रहा है इन्नल्लाह ला यग़फिरुज़्ज़ुनूबा
अल्लाह दे लोगो सुन लो, मेरा नाम गाफिर भी है, अल्लाह गाफिर भी है, अल्लाह गफार भी है, नबियां इबादी अनल गफूर रहीम। सुभान अल्लाह, उच्ची बोलो जरा, तवज्जो करे आए। गाफिर दा माना माफ करने वाला, गफार दा माना बहुत ज्यादा माफ करने वाला, गफूर दा माना जो हमेशा तैयार बैठा होवे, कोई आवे तो सही माफी मंगे मनो माफ कर देंगा। लेकिन अल्लाह कह रहा है शिरक ना करना, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा। लोगों, मैं रब जड़ा माफ करने वाला है, जिन्हों गाफिर किया जाता है, जिन्हों गफार किया जाता है, जिन्हों गफूर किया जाता है, जड़ा रहीम भी है, जड़ा करीम भी है, जड़ा गाफिर भी है, जड़ा गफार भी है, जड़ा गफूर भी है, तवाब रहीम भी है। ओ मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह नु शिरक इतना गंदा लगता है, अल्लाह दा लोगो अगर तौबा तो बगैर मर गए ते मैं सारी उम्र तेनो जहन्नम च रखांगा, तेनो हमेशा हमेशा वास्ते जहन्नमी बनावांगा, तेनो मैं कदी माफ करके जन्नत नहीं देंगा। बड़े बड़े गुनाहों वाले सजावा ले लेके जन्नत चले जाएंगे, लेकिन जेड़ा शिरक से मरिया वो शिरक करता रहा, उन्हें तौबा नहीं की, फरमाया उन्हें अल्लाह ने माफ करना भी नहीं, और उन्हें जहन्नम में अल्लाह ने हमेशा हमेशा वास्ते कढ़ना भी नहीं। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ने नबियां नू कह छड़िया, नबियां नू सुनियो तेरी मेरी की बात है, देव बंदियो तेरी मेरी की बात है, ओ बरेलवियो तेरी मेरी केड़ी गल है, ओ शियो तेरी मेरी केड़ी गल है, ओ मौलवियो आलमो कारियो खतीबो इमामो। अल्लाह ने 18 नबियां दा नाम लेके फरमाया, ए इब्राहिम नबी सुन ले, ए सुलेमान नबी सुन ले, ए दाऊद नबी सुन ले, ए यहया नबी सुन ले, ए ज़करिया नबी सुन ले, ए लूत नबी सुन ले, और सारे नबियों सुन लो। वलौ अशराकू लहबितानुम मा कानू यामलू। अल्लाह दा मेरे पैगंबरो, मेरे नबियो, मैं तुहानू सारी दुनिया जो छोड़ के नबूवत दा ताज पहनाया है, जे तुसी नबी हो के मेरे नबी ने शिरक कर लिया ते मैं नबियां दे अमल भी तबाह बर्बाद कर देंगा। हालांकि नबियां ने ना शिरक किया। यार थोड़ी जी आवाज इन्ने सोने साउंड है, तेरा मुंह केड़ा सोना है, थोड़ी जी चला दे, तेज आवाज चला दे, मेरा भी जोर ना लगे ते आवाम ना परेशान। तो जो चाहिदी है प्यारे ओ दोस्तों, जरा गौर करिया, गौर करिया है, गौर हो रहा है कि नहीं। नबिया ने ना शिरक कीता है, ना करना सी, ना कीता है, ना करना, ना कर सकदन, लेकिन अल्लाह ने तैनू मैनू डराया है, जे नबी भी शिरक कर लेंदे ते रब ने शिरक वालिया नू माफ नहीं करना। प्यारे ओ, नबी शिरक करे ते माफी नहीं है, मौलवी करे, आलम करे, खतीब करे, इमाम करे, सुन्नी करे, वहाबी करे, देवबंदी करे, बरेलवी करे, शिया करे, किवें अल्लाह नू बर्दाश्त होएगी। मेरे प्यारे भाइयो, ये ते सारे नबी आन, कुसे कोई नबी है जिन्हों रब ने खलीलुल्लाह किया है, कोई नबी ज़बीहुल्लाह है, कोई नबी कलीमुल्लाह है, कोई नबी रूहुल्लाह है, कोई नबी नजीहुल्लाह है। एक ऐसा भी नबी आया जड़ा साडा सोना नबी है, प्यारा नबी, उच्चा नबी, आला नबी, अजीम नबी, अहमद नबी, माही नबी, हाशिर नबी, आकिब नबी,
नबी, मुजम्मल नबी, मुदस्सर नबी, नजीर नबी, बशीर नबी, खुल्के अजीम नबी, रहमतुल्लामी नबी, सोना प्यारा मुहम्मद पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमा रहे हैं लैन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका वला तकूनन्ना मिनल खासिरीन। ऐ मेरे हबीब तू मैनू प्यारा बड़ा है, इतना प्यारा तेरा ते मेरा नबी अल्लाह नू, मेरा नबी चले दे कुरान बड़े, मेरा नबी उठे दे कुरान बड़े, मेरा नबी समय दे कुरान बड़े, मेरा नबी पीवे दे कुरान बड़े, मेरा नबी सर्दियां दे अंदर कंबल करके समय दे कुरान बड़े, और गर्मियां दे अंदर पतली की चादर पा के समय दे कुरान बड़े, मेरा नबी बदरे जाए कुरान बड़े, मेरा नबी उहदे च जाए कुरान बड़े, खंदक जाए कुरान बड़े, पहाड़ा ते जाए कुरान बड़े, गारा च जाए कुरान बड़े, मेराज च जाए कुरान बड़े, वापस आए कुरान बड़े, ओ मदीने ओ वापस मक्के चाहे कुरान बने, जुल्फा खोले कुरान बने, मुंह च बोले कुरान बने। एडा सोना नबी, इतना प्यारा नबी, पर ला कह रहा सोने तेरे इशारे ते जन्नत दे आठ दरवाजे खोल देंगा, किसे नबी दे इशारे ते एक दरवाजा भी खोलना नहीं जन्नत दा, तेरे इशारे ते आठ दरवाजे खोल देंगा। पर सुन ले लैन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका वला तकूनन्ना मिनल खासिरीन। अगर तुसी भी शिरक कर बैठे ते मैं हबीबुल्ला नु माफी देनी कोई नहीं, थोड़े अमल भी जाया हो जाएंगे ते साडा की बनेगा। इब्राहिम नबी आगे च चले गए, आया है फरिश्ता जिन्ना दी ड्यूटी लगी है आग ते, वो फरिश्ता आ गया मैं सारी अग नू भस्म कर देंगा। पानी वाला फरिश्ता आया आंदा पानी दे अंदर अग ले जाना, दो पहाड़ा वाले फरिश्ते आ गए मैं पहाड़ा दे अंदर सारे लोग रख के मैं पीस देना। ओ इब्राहिम नबी कह लगे ओ मैनू थोड़ी नहीं लोड़, मैनू लोड़ है अर्श वाले रब दी, ऐ नवाज जे तुही आज तुईद प्यारे हो। हजरत इब्राहिम नबी झूले च बह गए, उन्होंने मंजनीक के अंदर सुट के आगे सुनना है, ये दू मंजनीक चल गई है, ये दू इब्राहिम भी उठ गए। हुण चलदिया चलदिया दो चार सेकंडों तो बाद इब्राहिम नबी ने आगे च चला जाना है, लेकिन इंदे दौरान कहन लगे हसबुनल्लाह मैनू किसे फरिश्ते दी लोड़ नहीं, किसे दी लोड़ नहीं है, ऐनू आज जे तुहीद प्यारे हो जदों भी मदद मंगो तो सोने रब कोल मंगो, ये तुहीद है जदों गैरा कोल मंगोगे शिरक है। प्यारे हो हजरत इब्राहिम नबी आंदा हसबुन नेमल वकील नेमल मौला व नेमल नसीर। जदो प्यारे भाईओ जा रहे हैं आग दे अंदर आगे चले गए, लेकिन अल्लाह ने फिर कितना तरस आया, अल्लाह दे जिवे साडे नाल इब्राहिम डायरेक्ट हो गया है, असी भी अपने प्यारे नाल डायरेक्ट हो जाने हैं। इन्हां ने जदो अल्लाह नु डायरेक्ट फोन किया है, वास्ता वसीला कोई नहीं, अल्लाह मैनू फरिश्तियां दी लोड़ कोई नहीं, मैनू पानियां वालियां फरिश्तियां दी लोड़ कोई नहीं, मैनू किसे दी मदद दी लोड़ कोई नहीं, मैनू तू अल्लाह ही काफी है। मारने दे मार चा बचाने दे बचाने, अग्गा बड़ियां बढ़ गईयां ने प्यारे हो। फिर अल्लाह कहन लगे कुलना या नारकुनी बरदन व सलामा अला इब्राहीम।
सारी दी सारी अग ठंडी हो गई, इतनी भी ठंडी ना होवी कि मेरे इब्राहिम नु ठन ना लग जाए, सलामती वाली ठंडी होवी। 40 दिन तो बाद जदो नमरूद ने पूछया, ओ साडे नाल टकराण वाले किथे गए इब्राहिम, हुण बोल। ते इब्राहिम कहण लगा, तू रब नहीं है, रब ओ है जिन्ने अग चो भी मैनु बचा लिया है। तू अल्लाह हुंदा ते तूदा मारना चाहना है, ओ अल्लाह है जिहड़ा बचा सकदा है। प्यारे ओ कहण लगे, कितना चिर कैसा आराम आया है, आंदा इतना ते मैनु अपने मापिया दे कोल भी आराम नहीं आया, अपने घर दे बेडरूम ते इतना सुख नहीं आया जेड़ा सुख मैनु रब दी जन्नत च आया है। लोगों नु अग नजर आ रही सी, लेकिन ये मेरे वास्ते जन्नत गुलजार बन गई है। प्यारे ओ ईमान दसो, अल्लाह दे नाल क्यों शरीक करदे हो, जिवें रब ने मुश्किल दे टाइम इब्राहिम नबी दी मदद कीती है, तेरी मेरी मदद नहीं करेगा। ओ हर वेले तैयार है मदद करन वास्ते। इया का ना बोदो वैया का नस्ताईन। ओ मेरे प्यारे भाइयो, अल्लाह नु कह दिता करो, या अल्लाह मैं तेरे हाथ बन के मैं नमाज अंदर दुआ करना, अल्लाह हमेशा इबादत तेरी करांगा, मदद भी तेरे को मंगांगा, किसे को मदद मंगन दी लोड़ कोई नहीं। आओ मेरे प्यारे भाइयो, आज तो बाद शिरक नहीं करना बंदियां दे यार, शिरक गुनाह बड़ा वड्डा है। फिर सवाल पैदा होंदा है, दुनिया शिरक क्यों कर दी है, आओ जरा समझा देवा क्यों। पहला पॉइंट, औलाद दी वजह तो शिरक होंदा है, औलाद दी वजह। कई साल हो गए, नौजवान भी है सेहतमंद भी है, दोवें दोवें जी, डॉक्टरी रिपोर्ट भी सही है दोवें जिया दी, लेकिन ना बेटी होई ना बेटा होया। एक दिन एंजोया, बंदे दे कोल एक दोस्त आया, तेरी बीवी दे कोल एक सहेली आ गई। ओ आंदी है, तुसी नौजवान हो ते तुहानूं औलाद नहीं हो रही, जदो बुढ़े हो जाओगे फिर किवें होएगी। फुला जगह ते एक बाबा है, ओ इको ही तवीत दिंदा है, ते औलाद हो जांदी है। इन्हां नूं 18-18 साल हो गए, दुआवां करदे आं औलाद नहीं होई। औलाद लैण वास्ते बंदे चले गए, उन्हां ने तवीत ले लिया ते औलाद फिर भी नहीं होई, ते नुकसान की हो गया है। अल्लाह अरशां ते नाराज हो गया है, औलाद तवीद च नहीं, औलाद बाबे कोल नहीं, औलाद ते नबियां कोल भी नहीं। समझ आ रही जे कि नहीं आ रही? हाय हाय, औलाद दी वजह तो बंदा शिरक कर बैठा है। इन्हें अल्लाह दे भरोसा छड़ दिता, ए तवीतों दे भरोसे करन लग पिया, ए बाबे आले चला गया। प्यारे ओ एक बाबे दा तारफ करवा देवा, उन्हां दा नाम है अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने एक बीवी नाल शादी करवाई, औलाद नहीं होई। दूई औरत नाल शादी होई, औलाद नहीं होई। तीसरी औरत नाल शादी होई, औलाद नहीं होई। चौथी औरत नाल शादी होई, औलाद नहीं होई। पता चलिया वो जेड़ा अपने घर औलाद नहीं दे सकदा, वो लोगों नूं किवें दे सकदा है। लोगो बाबे सारी दुनिया दे जमा कर लो, औलादा इख्तियार देण वाला रब ने नबियां नूं इख्तियार नहीं दिता। आओ जरा एक नबी नाल तेरी मुलाकात करवावा। हजरत इब्राहिम नबी है,
खलील अल्लाह भी है, अल्लाह का गहरा दोस्त भी है, इनकी लड़ी चो 80,000 नबी है, प्यारा सोना इस्माइल नबी है, इसहाक भी बेटा नबी है, इसहाक बेटा की लड़ी चो 80,000 नबी है, इस्माइल अलैहि सलाम भी नबी है, उनके चुआमना का सोना लाल भी नबी है, एडा वड्डा इब्राहिम नबी है, दुआवा करते रहते आन अल्लाह बेटा दे दे रब्बे हबली मिन सालहीन। किसे बाबे कोल इब्राहिम नहीं गया, किसे बाबे को तवीत लवें नहीं गया, ख्वाहिश भी बड़ी है, लोड़ भी बड़ी है, 80 साल उम्र हो गई है, मंगदिया मंगदिया जब 80 साल आए रब ने प्यारा जा बेटा, सोना जा बेटा, अल्लाह बेटा, हलीम बेटा, बरदबार बेटा, फरमा बरदार बेटा, हुस्नो जमील बेटा अता फरमा छड़ा है, लेकिन रब नू छड़ा नहीं, रब दा बुआ खलीलुल्लाह ने छड़ा नहीं। एक होर नबी ना तेरी मुलाकात करवावा, ओ प्यारे हो इन्ना दी उम्र 120 साल हो गई है, इन्ना दा नाम है हजरत जकरिया अलैहि सलाम। जकरिया नबी ने सारी उम्र अल्लाह कोल बच्चे मंगे नहीं मिलया, किसे कोल दम करवाया या किसे कोल नहीं गए, अल्लाह दे दर ते रहे। एक दिन पैगाम आ गया, ए जकरिया मैं अजमावां दी अदा कर छड़िया, तैनू अजमाया बड़ा है पर तू मेरे दर ते रहया है, जा जकरिया मैं तैनू बेटा देवांगा। कहन लगे अल्लाह जी हुण किवें मिलेगा, हुण ते हड्डियां भी कमजोर हो गई, हुण ते वाल चिट्टे हो गए, हुण ते मेरी कमर भी झुक गई है। अल्लाह कहन लगे अल्लाह दे कम्मां दे अंदर तजब किस गल दा है, अल्लाह दा मन हैरानगी है, अल्लाह दे कम्मां च जदों पैंदे जाओगे हैरान होंदे जाओगे। जदों ज़करिया नबी नौजवान उदों मिलिया नहीं, अज बुढ़े ज़ईफ हो गए, अज अल्लाह ने बेटा दे छड़िया। ये तो नहीं गए किसे बूवे ते, औलाद लैण वास्ते लोग शिरक कर दे, हालांकि जदों बंदा फौत हो जांदा ना औलाद कब्र ते जाके दुआ भी नहीं मंगण जांदा, ते औलाद पिछे बंदे शिरक, यानी जन्नत तबाह कर गए औलाद पिछे। ओ लोगो किसे कोल नहीं जाना ये शिरक, जदों भी जाना रब दे सामने। बात प्यारे भाई, दूसरा औलाद की वजह तो एक होर शिरक, अल्लाह ने बेटियां दीतियां, एक बेटी हो गई, दूसरी बेटी हो गई, तीसरी बेटी हो गई, चौथी बेटी हो गई, पंजवीं बेटी हो गई, छीवी बेटी हो गई, सतवीं बेटी हो गई, ते बंदे कोल एक दोस्त आ गया, इंदी बीवी कोल एक सहेली आ गई, खैर खा बढ़ के ते आंदी है फुला जगह तक बाबा रहा वो तवीत दिंदा है, अल्लाह बच्चियां दे बजाए बच्चे बना दिंदा है, सारे इख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने, सारे इख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने, सारे इख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने, पुत देवे धिया देवे उस दी रजा, पुत देवे धिया देवे उस दी रजा, पुत देवे धिया देवे उस दी रजा, कुछ ना भी देवे ओनू कौन पुछदा। एवें बंदे अल्लाह दे सामने शिरक क्यों कर दे हो प्यारे हो, आओ मैं एक नबी नाल तेरी मुलाकात करवा, हालांकि नबियों भी दिखाश अल्लाह बेटा दे दे। शुएब नबी है, दो बेटियां ने, आप बुढ़ा हो गया है, ते
नबी ना भी है ते बकरियां जंगल च जाके ओ बैठियां जंगल जाके बकरियां चरांदियां ने प्यारे ओ केडा वड्डा मसला है। अल्लाह ने शुएब नबी नु एक बेटा भी दिता नहीं बेटियां दितियां ने। आज अगर तेनों बेटियां ही बैठियां हो जान तू फिर भी शिरक ते चला जाना है। तवीतां दे अंदर बैठे नहीं बनदे तवीतां दे अंदर औलाद नहीं बनदी। ओए औलादां दा भी दीपू अल्लाह कोल है दिया बनाने वाला भी अल्लाह ही है ते बैठे बनाने वाला भी अल्लाह ही है। लोगो पहले ते बंदा औलाद दी वजह तू शिरक करदा है फिर बंदा धियां दी वजह तू शिरक कर जांदा है। ओ नबियां नु धियां होईयां उन्हां फिर भी शिरक नहीं कीते। हजरत थी एडी भी माड़ी शह नहीं। लोगो हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दा हबीब नबी है चार बेटियां ने चारे जवान होईयां उन्हां दी शादियां होईयां अल्लाह ने औलादां दित्तियां तीन बेटे आन ओ तीनों ही जिंदगी दे अंदर फौत हो गए प्यारे सोने नबी दे बचपन दे अंदर ही। अल्लाहु अकबर। इब्राहिम नबी इब्राहिम अलैहि सलाम प्यारे अपने बाप दे हत्थां दे अंदर ही टुर गए 17 महीने उमर है। अल्लाहु अकबर। दुआवां भी बड़ियां कीतियां ना बचाण वाला कोई और है ना बेटा देण वाला कोई और है ना धीया देण वाला कोई और है। ओ बचाण वाला भी मौत अल्लाह ही है मौत देण वाला भी अल्लाह ही है। धीया देवे पुत देवे देण वाला कौन। धीया दी वजह तो बंदे शिरक ले आ जाते। तीसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट है कि अगर रिजक नहीं ना मिलता प्यार ज्यादा वसी बंदा फिर शिरक कर ले। इत्थे मैं थानू एक नबी नाल मुलाकात करवावा दलीला दे रहा एक नबी नाल मुलाकात करवा करवा। एक नबी है जिंदा नाम सुलेमान है सारी दुनिया का बादशाह है। एक मुल्क पाकिस्तान का नहीं सारे मुल्क का बादशाह है। ते बादशाही ऐसी है इंसाना का भी बादशाह जिन्ना का भी बादशाह ओ प्यारे ओ हवावां का भी बादशाह चौंटियां दा भी बादशाह सारिया मखलूकां दा इलम भी है ते हर शै ते बादशाह भी है। प्यारे ओ हजरत सुलेमान नबी है जरा गौर करिया है इन्ना एक दिन आख्या अल्लाह मैं तेरा नबी हां मेरे को माल दौलत बड़ा है अल्लाह मैनू इजाजत दे मैं तेरी सारी मखलूक दी एक दिन दावत करना। सुलेमान नबी नू अल्लाह ने आगा कर लो दावत मखलूका ला तदाद ने प्यारे हो अल्लाह नू पता दुनिया दे अंदर किन्नी मखलूक है सारी मखलूक दी मैं दावत करना चाहना अल्लाह दा जी कर लो अल्लाह एक टाइम खाना पकावांगा पूरा नहीं आना मैनू ये भी ज्यादा दे दे मैं खाने पकांदा रहा खाने खराब भी ना होवन अमुसन भी ना ठंडे भी ना होवन मेरे को फ्रिजा भी कोई नहीं जिन्हें ज रख रख के मैं फरीद कर लवा अल्लाह जंगलों के अंदर खाने पका के रखी जाना खराब भी ना होव देवी ठंडे भी ना होवन अमुसन भी ना अल्लाह जंगल भर गए एक दिन एक मच्छी निकली मच्छी आंदी है ओ सुलेमान तेरी दावा दिया तलार भुखी मर गई करमा वाले एक मैनू मच्छी नू तो कुछ खावन दे सुलेमान दे दिल च आया किन्ना क खा जाएगी चलो 5 किलो खा जाएगी
दस किलो खा जाएगी, मन खा जाएगी। लोगों आज भी समुद्र के अंदर एक मच्छी है, आठ समुंदर है दुनिया के अंदर, पता नहीं केड़े समुंदर जग मच्छी है। वो मच्छी 32 टन पानी दो रह के अल्लाह को रिजक खा रही है। असि रिजक पिछे शिरक कर लिया। तवीत लैला फुला बाबे खोलू तेरे घर इंज रिजक आएगा जिमें बारिश का पानी आंदा। ना रिजक आया, ना तू हीद रही, ना ईमान बचया, ना इस्लाम बचया, ना जन्नत बची, जहन्नम मिल गई, मुशरिकों के मर गया। रिजक पिछे केड़े बाबे कोले मच्छी जांदी है जड़ी 32 टन रोजाना गोश्त खांदी है। सुभान अल्लाह, क्यों नहीं पढ़दे भूल गए? हाय हाय आए जे तौहीद। ए नबियां दा वासी, हर नबी ए आवाज लेके आया। सुलेमान दा चलो खा ले, कोई बुरकी खा ले, उस भी आके मैं बुरकी खानी। सुभान अल्लाह, अगर पढ़ लो जे गूंगे नहीं होता। उच्ची पढ़ो, उच्ची आद चौक के पढ़ो सुभान अल्लाह अकबर। सुलेमान पैगंबरां दे खानो, चलो तेनू इजाजत है, तू नकी निकी जी नाश्ती कर ले। ओ जितने दिनों दे खाने पक्के पयार, ओ सारे खा के डिगार मार के सुलेमान दिए। तू नबी जरूर है, दुनिया दा बादशाह भी जरूर है, पर तू रज़ाक नहीं है। जिम्मेदारी चाहिए बैठा है। आए जड़े तेरे खाने ने कईयां दिनां दे एक लुकमा मेरा बनया है, एडे एडे तीन लुकमे रोजाना रब रिजक मैनू पानी च खवा रहा है। आए हाए हुण मैनू ईमान दसो, ये मच्छी केड़े बाबे कोल गई आई? अकबर रिजक थोड़ा मिले शुक्र पढ़, रिजक ज्यादा मिले शुक्र पढ़। जे अगर बरकत चाहना है ते बरकत वास्ते दो तीन चीजा ले लो। सुबह नमाज पढ़ के जमात नाल सोना नहीं, पढ़ते रहो रिजक यानी दुआवा मंगते रहो। एक वजीफा याद कर लो, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली। समुंदर दे जग वितने भी गुनाह होणगे, ओ भी माफ हो जाणगे, ते तैनू भी अल्लाह रिज़क नाल माला माल करेगा। एक तैनू ही नहीं, बाप पड़े सुबह शाम ए वजीफा सावारी। एक तस्बीह सुबह पढ़ छोड़ो, एक तस्बीह शान पढ़ छोड़ो, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही की फायदा होएगा। फरमाया तैनू भी सारी उम्र रिजक मिलेगा वाफिर, और तेरी औलाद नू भी मिलेगा वाफिर। जदों तेरी औलाद पड़ेगी फिर अगे उन्हां नू औलादां हो जाणगियां, फिर उन्हां नू भी रिजक मिलता रहेगा। प्यारे ओ सुबह दे टाइम ते शाम दे टाइम ए वजीफा जारी कर लो, अल्लाह थानू बगैर शिरक करन दे काफी मकदार च पहाड़ा दियां तहां च फसिया होया रिजक भी तेरे दरवाजे आपे ही खोल के आएगा। तवीता नाल रिजक नहीं मिलदे। लोगो अगे चलिए, तीसरा पॉइंट, लोग शिरक क्यों कर दें जब मुश्किलात आ जाए फिर शिरक कर लेंगे। इत्थे के मैं वाकया सुनाना चाहना, जेड़ा भी बेतवजगी दे अंदर है तवज्जो करे, जेड़ा ऊंगा ले रहा है वह जाग पवे, जेड़ा गोडे फड़ के बैठा है वह छड़ देवे। बड़ी
तवज्जो करया है एक वाकया सबक मोल मुश्किलात आउंदियां ही ने अगर नेक बंदे ते मुश्किल आ जाए तो अजमैश है ते अजमैशा ते रब ने नबियां ते भी लिया दियां ने अजमैशा चाके घबरा के शिरक ना करना अजमैशा ते रब ने नबियां ते भी लिया दियां सी 18 साल हो गए हजरत अय्यूब नबी अजमैश च है एक दिन भी शिरकिया जुमला नहीं आंदा रसी तू बिल्लाही रब्बा जदों मेरे ते सुख दे दिन लाड़ उदों भी अल्लाह मैं तेरे दराजी अज बीमारी दे दिन आ गए मैं अज भी तेरे दराजी मेरा माल सारा मर गया है मैं अज भी तेरे दराजी मेरिया बीवियां तलकने के चलिया गई मैं अज भी तेरे दराजी मैं हड्डियां दा पिंजर बन गया मैं अज भी तेरे दराजी 18 साल तो बाद अल्लाह नु तरस आया अल्लाह ने एक सेकंड तो पहले शिवा याद कर छड़े प्यारे हो शिफावा देने वाला भी अल्लाह बीमारियां देने वाला भी अल्लाह अजमाइशा देने वाला भी अल्लाह दुख देने वाला भी अल्लाह उंदे दर तो सुख लभदा है जिंदे दर तो दुख आया बाबियां कोल ना गया करो मुश्किल आ जाए मुश्किल टालन वाला भी कौन उच्ची बोलो शेख अब्दुल वाहिद एक बहुत नेक बंदा है बैतुल्लाह दा तवाफ कर रहे थे कोई कोई दुआ करदा पे कोई कोई दुआ करदा पे एक बीबी है ओ दुआ की कर दी दूध पीवन वाला बच्चा भी उन्हें चुकया है ओ पढ़ दी है एक बीबी या रहीम या करीम इन अहदकल कदीम अल्लाह तू कदीम ही है जदो कोई नहीं आ उदो तू है जदो कोई नहीं होएगा उदो भी तू होवेगा अल्लाह तू रहीम ही है अल्लाह तू करीम ही है बैतुल्लाह दे सात चक्कर ने हर चक्कर ते कोई दुआ नहीं ही पढ़ती जा रही है या रहीम या करीम इल्ला अहदकल कदीम एक बाबा मिले उनका नाम सी शेख अब्दुल वाहिद ओ बाबा कहने लगा करमाड़िए तू आए क्यों पढ़ती जा रही है औरत आती है तेनों की तेनों की खबर है मैं जो करा तेनों की मसला है जो तुसी करो मैं पुछदी नहीं मेरा मामला अल्लाह नाल है मैनू एवें करन दियो आदा चलो हुण मैं कुछ नहीं आदा जदो तवा मुकम्मल हो गया मकामे इब्राहिम ते दो नफल शेख अब्दुल वाहिद ने भी पढ़ ले अम्मा अब्दुल कोल आ गया आदा करमा वाली है अल्लाह दे नाते वास्ता ही तू ये क्यों पढ़ती जा रही है और तू कोई भी दुआ नहीं की थी या तो पढ़ती जा रही है कदीम भी अल्लाह करीम भी अल्लाह ते रहीम भी अल्लाह अल्लाह दिया सिफतां वाले ना पढ़ती जा रही है इंदी की वजह ओ आंदी है दसना तो मैं नहीं सी पर तू अल्लाह दा नाम आख्या है हुण मैं जरूर बतावांगी आंदी है मैं ते मेरा बंदा गौर न सुनया जे गौर टाइम तो हो गया मेरा ख्याल है फिर सुना दीजिए
एक गल फिर सुना दी है कदी के सुनावा फिर सुभान अल्लाह उची पढ़ो पांच मिनट लग जाएंगे पांच मिनट बर्दाश्त कर लेंगे ओ कह लगे मैं ते मेरा ताज ते मेरे दो बड़े बेटे जॉन ते एक दूध पीने वाला बच्चा जेड़ा है हुण भी मेरे कोल है गौर ना सुनिया गल मैनु उम्मीद है ये तुसी तवज्जो ना सुन ली ना ते थोड़े दिल चाहे तो बाद रब दा प्यार बन जाए औरत कह लगी असी बाए गए बेड़े ते लकड़ी दे बेड़े आन दरिया दे विच चल पाए ओ बेड़ा जा रहा है एक मैं आ एक मेरा बंदा है दो मेरे जवान बेटे आन एक दूध पीण वाला बच्चा है बाकी सारा बेड़ा भरिया है लोगों का जदों आध दरिया च आए ते तूफान इतना वो सारा बेड़ा तबाह बर्बाद हो गया मेरे बच्चे भी मैथों जुदा हो गए मेरा बंदा भी बिखर गए सारे लोग तबाह बर्बाद हो गए जेड़े फट्टे ते मैं बैठी आई ओ फट्टा डूबिया भी नहीं उतरन लग गया ते मेरे नाल मेरा दूध पीण वाला बच्चा है ओ फट्टा चलदा चलदा किनारे लगन लगा ते मैं वेख्या खब्बे पासे एक नौजवान काला जा रंग है सिया काला ओनू मैं जदों वेख्या ते उस बंदे ने मैनू बुराई दी दावत छड़ी हुण एडा वड्डा अजाब आया जिन्ना दे हड्डा दे अंदर गुना रच जाए ओ अजाबां नू वेख के भी गुना दी दावत अंदर ओ औरतां दी है पता नहीं असी केड़िया मुसीबतां दी वजह तो फस गया है मेरा बंदा भी डुब गया होएगा मेरे बच्चे भी तबाह हो गए होणगे सारा बेड़ा तबाह हो गया है पता नहीं केड़े करतूतां दी वजह तो असी फसे होया है तू अज फिर मैनू गुनाह दी दावत दित्ती जा रहा है ओ आंदा है तैनू माफी नहीं देनी मैं बुराई करनी करनी है तौबा हालांकि गुना एडा वड्डा है जेड़ा जिंदगी दे अंदर एक बारी जना करेगा 70 साल दी हर इबादत तबाह 70 साल दी हर नेकी तबाह हो जाती है एक जना दी वजह नाल सारी दुनिया सड़ेगी जहन्नम दी आग दे अंदर कयामत तो बाद जानी बंदा मरण तो बाद ही तंदूर दे अंदर सड़ना शुरू हो जाता है कयामत तक सड़ेगा कयामत तो बाद वड्डी आग दे वास्ते फिर बाकी है आंदा है मेरे नाल बुराई कर ओनू यह हकली औरत बच गई है सारा पहाड़ रेदा रेदा हो गया बेड़ा इन्हें कोई अंदर को आना तो है कोई नहीं बुराई वास्ते तैयार हो जा उस आख्या मेरे को बच्चा है ये जरा दूध पी लवे दूध पीवन तो बाद कोई सोच लिया तेरा नाले रोंदी पई है नाले ये गल आती है वो इंतजार करने लग पाया बच्चे ने दूध वास्ते जो बच्चा दूध पींदा पींदा सौ जाता है ओनू फिर चूंडी वटदी है बच्चा फिर जाग के दूध पीवन लग जाता है बहाना बना रही है किसे ना किसे तरीके नाल ये गुनाह तो मैं बच जावा जदों ने चार पांच बारी किया उस बंदे ने वेख लिया कि ते बुराई नहीं होनी बार बार बच्चे नो चूड़ियां वड़ वड़ के जगा जगा के दूध पिला रही है ओ एडा ज़ालिमा ओ बेईमान एडा ज़ालिमा उन्हें पकड़िया बच्चा
सख्ती नाल ते पानी दे दरियावां दे विच सुट छड़िया। चीख निकली उस औरत दी, शायद सारी दुनिया तर गई होवे पर ते मासूम बच्चा है, इन्हें कदों चरना है, ये ते डब के मर जाएगा। जदों जरा हशर होया तो जल्दी नाल पढ़न लग पई। ओ जेड़ा जुमला बैतुल्ला दा तवाफ करदी पढ़दी आई, ओ की आंदी है, हुण इस बीबी ते बहुत मुश्किल टाइम है, सारा घर खाली हो गया, पता नहीं डुबे के चरे किधर चले गए। केड्डी वड्डी दुखी औरत है, बच्चा भी खो के पानी च सुटिया गया है। केड्डी दुखी औरत है, इन्हें किसे नु सद नहीं मारिया। ये कहण लग पई, या रहीम या करीम इन्नल आदा कल कदीम, या रहीम या करीम या रहीम या करीम। ए पढ़न लग पई, पढ़दी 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 दो चार बारी पढ़िया है, या कदम समुंदरी चो पानी दे विचो कोई बड़ा निकली है, उस बंदे काले नु खाई गई है। क्यों जी, इस मुश्किल घड़ी दे विच तवीता दे भरोसा नहीं किता, या रहीम या करीम पढ़िया, बनाई ओ जालिम नु खा गई। ए अल्लाह दा शुक्र कर दी है, बच्चा तो बचिया कोई नहीं, शुक्र अल्लाह मेरा ईमान से बच गया है, जन्नत बच गई है। आए ए शेख अब्दुल वाहिद नु दसदी पई है, आज जुमले में पढ़े ता मैं ते पढ़दी पई। आगे चल, मेरा ख्याल है बस ना करिए, गल बड़ी अहम है, कर दिया या बस कर दिया। हाथ चुक के सुभान अल्लाह चाहिए ता मैं समझा। अच्छा इनका मतलब है हम तुम मैं आज शुरू करवा रहे हो, कल नु फिर मेरे से गिला नहीं देना। अगे चलिए, पता नहीं असि रब नु छड़ क्यों दिता, रब ते समुद्र च भी कम आंदा। ओ बीबी फिर पढ़ लग पई, या रहीम या करीम या रहीम या करीम। इसान इलाही तवज्जो कर, तवज्जो चाहिए सारे आदमी, हेठा मुंह करके ना बहो, मैनु दुख बड़ा लगेगा। हालांकि इस घड़ी दे विच जोर नाल बोलना मैनु तकलीफ भी हो रही है, टाइम भी हो गया है, कारी अब्बास ने मैनु लड़ना भी कोई नहीं, लेकिन मैं थोड़ी खातर बयान बंद नहीं कर रहा। सूफी बन के थले ना वेखो, अल्लाह दियां गल्लां सुन लो। माई ने शिरक नहीं किया, मुश्किल टाइम भी शिरक नहीं किया। माई फिर पढ़ती है, या रहीम या करीम इल्ला दकल कदीम। हाँ, उंदा फट्टा एक जजीरे नाल लग गया है। पानिया दे विच ना कोई जगह आंदी जजीरे जिथे खुशक जगह आंदी है, या लग्या फट्टा आंदी है, जो भी जगह आ गई अल्लाह मालिक है, उथे लै गई। लेकिन उथे ना औरत है, ना बंदा है, ना मकान है, ना दुकान है, पत्ते खा लेंदी है, पानी पी छड़दी है। अठ दिन उथे रही, अठा दिन तो बाद उन्हों एक बेड़ी नजर आई दूर दराज तू, उन्हें कपड़ा हिलाया, बेड़ा करीब आ गया। पहला बेड़ा तो तबाह हो गया सी, हुण दूसरा बेड़ा करीब आया, उन दे विच बह गई। सारा बेड़ा बंदियां भरिया पिया है, एक बाबा इहदे छोटा जिहा करीब बैठा है, सफेद दाड़ी वाला। ते जिहड़ी दुखी औरत है, ए बार बार बाबे नूं वेंदी है, बार बार बाबे नूं वेंदी है। क्यों वेंदी है? उस बाबे दी गोद च इक बच्चा है, ओह बच्चा इहनूं इंज लगदा जिवें मेरा बच्चा है, हालांकि इहदा बच्चा ते डुब गया सी। आए
ओ बाबे नूं भी पता लग गया आया औरत जड़ी वेंदी है कोई वजह जरूर है। ओ बाबा होर करीब आ गया आंदा ओ बेटा मैनू क्यों बार बार वेंदी है अखे मैं ये तो नहीं आखांगी बच्चा मेरा है पर इयो रंग लाल मेरा गुम होया है। ओ बाबा भी आदा है मैनू लगदा तेरा बच्चा गुम हो गया है अखे बिल्कुल गुम होया है पर तेरे वर्गा ही बच्चा सी पर ए नहीं आदी है मेरा ही है पर इंदे वर्गा बच्चा मेरा गुम होया है। ओ आदा है ए बच्चा होर कोई नहीं ए बच्चा तेरा ही है ते आए लैने आदी है यार बच्चा गोद चे मुड़ पुछदी है ओ बुजुर्ग ए बच्चा तैनू किवें मिलिया है ए ते पानी दे अंदर सुटिया गया सी ए ते तरण वाला कोई नहीं ए बच्चा एक शाह सवार सी सफेद घोड़े वाला ते मैं दरिया दे किनारे ते जा रहा सी उन्ने शाह सवार ने सद मारिया ओ बुजुर्गो जल्दी आओ मैं आया आखिया बच्चा ले लो थोड़े दिनों तो बाद इसकी मां भी रब मिलाएगा। आए दे पता चलिया कोई मां ना दसो मुश्किल वेले कमांदा कौन है मुश्किल कुशा कौन उच्ची नहीं बोले सारे बोलो मुश्किल कुशा कौन मुश्किल कुशा कौन मुश्किल कुशा खुदा है हाजत रवा खुदा है मुश्किल कुशा खुदा है हाजत रवा खुदा है मुश्किल कुशा खुदा है हाजत रवा खुदा है सजदा हराम लोग बिन रब दे मां सिवा आए प्यारे ओ ओ फिर पढ़ लग पई यार रहीम या करीम बेड़ा लग गया एक किनारे ते हुण तीसरे बेड़े ते चढ़दी पई है पता कोई नहीं मेरा इलाका किदे है एवे अन्ने वा टुरी जांदी है तीसरे बेड़े ते बैठी अजे चढ़े नहीं लगी है नजर पै गई एक बंदा है जिहदे बाल भी गंदे ने कपड़े भी गंदे ने ते नजरां जमाइयां ते आंदी है वाह अल्लाह तेरी शान ओ इस औरत दा बंदा सी उच्ची नहीं बोले अल्लाह जाने किधर बोलना उच्ची बोले रब दी तारीफ है सुभान अल्लाह इनू बंदा मिलिया ए आंदी ओ करमा वालिया तू मेरा ताजी है ते इत्थे किवें आ गया है अगे तरदा तरदा आ गया ओ आंदी है मेरे जवान बच्चे किधर गए अखे मैनू तां तेरा भी पता कोई नहीं सी तू किवें आई है ते आए लाल किवें मिले आई अखे मैनू अल्लाह ही लियांदा है इंदे बड़े लम्मे चौड़े मसले बाद घर बह के करने आए ओ आंदा मैनू नहीं पता ओ फिर आंदी आ फिर चलिए बेड़े ते जलो बेड़े ते सवार बेड़ा कन्नी कदी लगा ते वेखिया की है ओ दो नौजवान बच्चे भी ओ सैड ते खड़े होन ते फिर उच्ची पड़दी है आंदी या रहीम या करीम। तीन वजह तो बंदा शिरक करदा या औलाद दी वजह या बेटियां बेटियां आवण ते आंदा बच्चा मंगने फलां जगह तो लभदा है शिरक। तीसरे नंबर से मुश्किल आ जाए तो बंदा शिरक कर बंदा है या रिजक की कमी से बंदा आता है कोई ऐसा हल हो बे जो भी कोई दस्से चला जाता कि मैं पैसा आना चाहिए लोगो रजाक भी अल्लाह जरा मछियां रिजक देता है तेनों किमें नहीं दे सकता औलादा भी अल्लाह देता है जिन्ना नबियां दिखाई नबी तो किसी को तबीयत लवें नहीं सी गए यह है तौहीद का मसला अल्लाह तो दुआ करो अल्लाह मैनू सारी उम्र शिरक तो बचा के रखे तो तौहीद वाला दामन हमेशा मैं फड़ के रखा आखिर दावना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।